बिमिमल रहीम वालेकुम आज मैं लाई हूँ आपके लिए ऐसी रेसिपी यकीनन आपने बहुत दफ़ा ट्राई की होगी पर इतनी मज़ेदार नहीं बनाई होगी ना खाई होगी तो वीडियो को एंड तक देखिएगा आज हम सीखेंगे चपली कबाब की रेसिपी घर पे आधा किलो बीफ है और बीफ़ का मैंने बिल्कुल बारीक कीमा करवाया है इस तरह से आप भी जब बाहर से करवाएं कीमा तो इसी तरह से बारीक होना चाहिए इससे कबाब का टेक्सचर बहुत अच्छा आएगा आप ये रेसिपी चिकन में भी बना सकते हैं पर बीफ की सीज़न है बकर है तो हर घर में गोश्त से ही बनते हैं बहरहाल चलते हैं गोश्त के मिक्सचर की तरफ मैंने बीफ का कीमा बारीक करवाया उसके साथ बारीक पेस्ट किया था प्याज का प्याज एंड कीमे को मैंने अच्छी तरह से मिक्स कर लिया यहाँ पर मैंने टू टेबल स्पून लिया है खुश्क धनिया पाउडर वन टेबल स्पून रेड चिली फ्लेक्स वन टेबल स्पून ब्लैक पेपर वन टेबल स्पून पाउडर एक अंडा है तीन से चार हरी ली है उनको भी मैंने बारीक पेस्ट कर लिया था प्याज के साथ सारी चीज़ें गोश्त में मिक्स करेंगे और एक अंडा भी डाल देंगे सब चीज़ों को एक साथ मिक्स करते हैं शाम का टाइम है लाइट भी चली गई है ठंडी हवा चल रही थी बाहर मैंने सोचा आज बाहर बना लेते हैं ये कबाब इसीलिए मैंने थोड़ा बहुत विलेज का टच दिया है अगर चैनल पर नए हैं और अभी तक लाइक एंड सब्सक्राइब नहीं किया तो मेरे चैनल को लाइक करें सब्सक्राइब करें ताकि आने वाली वीडियोज़ की नोटिफिकेशन सबसे पहले आप तक पहुंच जाए ये बिल्कुल ओरिजिनल अथेंटिक रेसिपी है पिशावरी चपली कबाब की कबाब के लिए मिक्सचर तैयार हो चुका है आपने दो बड़ी साइज़ की टमाटर लेने हैं उनकी मोटी कटिंग करनी है स्लाइस में जिस तरह से मैंने की है उसके बाद आपने कबाब बना लेना है उनके ऊपर एक टमाटर का पीस रख देना है तवे को हल्का सा गर्म करना है और आधा कप के जितना कुकिंग ऑयल डाल देना है जब ऑयल थोड़ा सा गर्म हो जाए तब आपने कबाब रख देने हैं साइड्स पर आप ये कबाब फ्राइंग पैन में भी बना सकते हैं बट मेरी सजेशन ये है कि आप तवे पर बनाइएगा इससे टेस्ट बहुत अच्छा आएगा धीमी आंच पर आपने कबाब को फ्राई करना है ताकि ये अच्छी तरह से अंदर से भी पक जाए ये ऐसी रेसिपी है दावतों में घर में बच्चों को बड़ों को सबको ही पसंद आने वाली है तो ये रेसिपी आपको ज़रूर आनी चाहिए जो कुकिंग में बिगिनर्स हैं एंड जिनको बिल्कुल भी कुकिंग नहीं आती अगर वो ये रेसिपी देखेंगे स्टेप बाय स्टेप तो यकीन पहली दफ़ा में बहुत अच्छी बनाएंगे और आपकी ईद में डबल ईद हो जाएगी बस आपने इनको कुछ भी नहीं करना बस थोड़ी देर के बाद आपने चेक करना है कि एक साइड से अगर पक गए हैं तो साइड को चेंज कर दें उसके बाद साइड को टर्न करना है एक साइड से कबाब बिल्कुल पक गए थे तो मैंने साइड को चेंज कर लिया है और ये आपने धीमी आंच पर पकाने है, पकाना है ताकि ये अंदर से कच्चे ना रह जाए मैंने सेल्प भी तैयार कर लिया है एंड ये रायता भी बना लिया है जो इन कबाब की जान होते हैं इन कबाब की टेस्ट को मज़ीद बढ़ा देते हैं सारे कबाब रेडी हो चुके हैं बस डिश आउट करते हैं और थोड़ा सा डेकोरेट करते हैं इसकी खूबसूरती को मज़ीद बढ़ाते हैं अल्हम्दुलिल्लाह आज की बहुत ही मज़ेदार ट्रेडिशनल स्टाइल, यूनिक एंड डिफरेंट तरीके से इजी स्टाइल में मैंने पेशाबरी चपली कबाब की रेसिपी तैयार कर ली है आई होप आपको ये वाली रेसिपी बहुत पसंद आएगी रेसिपी पसंद आए तो वीडियो को लाइक एंड शेयर ज़रूर करिएगा ज़रूर फीडबैक दीजिएगा ताकि इस तरह की मज़ीद मैं रेसिपीज़ बनाती रहूँ आपके लिए एंड अगर आपने मुझे इंस्टाग्राम एंड फेसबुक पे अभी तक फ़ॉलो नहीं किया तो मुझे वहीं पर फ़ॉलो करें मेरे अकाउंट से फिज़ा फ़ूड डायरीज से और रेसिपी के हवाले से अगर कोई भी बात पूछनी हो तो मुझे मैसेज करें सो so, यहाँ पर लेते हैं आपसे इजाज़त मिलते हैं किसी न्यू रेसिपी में न्यू वीडियो के साथ जब तक के लिए अल्लाह हाफिज़ कीप वॉचिंग फ़िज़ा फ़ूड डायरीज़